ओह मूचमैन, कौन है तू? जी मैं कमसिन हूँ। साले इतना कोई कमसिन है ना तू, 40+ का दिख रहा है, मतलब मूंछों तक पे झुर्रियां आ रही हैं बिल्कुल ही। कमसिन। अरे मैडम मेरा नाम है कमलेश कमसिन, छोड़िए ना। अरे अभी पकड़ा ही गए हैं जो छोड़ दें। अरे ये मेरी है ना बोलने की स्टाइल है, छोड़िए ना। अबे स्टाइल बाद में कर, मैटर बोल पहले। मैटर ये है मैडम के मेरी एक पड़ोसन है, रोज सुबह जब मैं ऑफिस जाता हूँ ना तब वो मुझे पीटती है, तब मैं हमेशा बोलते रहता हूँ छोड़िए ना, लेकिन वो है कि मुझे टिका टिका के पीटती है। इसको तो खुद ही नहीं पता अपनी पिटाई का रीजन। ऐसे में मैडम आप क्या लेंगी डिसीजन? ओके बाय। बाय। इट्स अ सिंपल केस ऑफ वायलेंस चंद्रमुखी जी। ये पड़ोसी आपस में ऐसे ही लड़ते रहेंगे तो हमारा क्या होगा? आई थिंक इट्स अ स्मॉल केस फॉर मी। आप इसे हैंडल कीजिए और कोई प्रॉब्लम तो मुझे बुला लेना, ओके? बैठिए बैठिए बैठिए, बुलवाएंगे करेंगे। हाँ भाभी जी, क्यों नहीं, कभी बुलाओ तो सही है। पापड़ भी खाएंगे और पकौड़े भी खाएंगे। हाँ पकोड़े तो तेने खिलाएगी हो, और कोड़े मैं खिला दूंगी तेने। घना जो है भाभी का देवर हो रहा है। प्लीज कैरी ऑन। तू ही हो रही है इस जो है कमलेश कमसिन की पड़ोसन, जो इसे जो है बनियान और पजामे की तरह धोए ले रही है। नाम क्या थारा? मैडम मैं हूँ दुल्हन। ओ नई नवेली। मेरा मतलब है किसकी दुल्हन हो भाई? अपने दूल्हे की। कंफ्यूजन। ओह दुल्हन, साजन की दुल्हन, दुल्हन वही जो पिया मन भाई, दुल्हन बनूं मैं तेरी। नाम बोल, किरदार नहीं। नाम ही बता रही हूँ, मैं हूँ दुल्हन द्विवेदी, देहरादून से। तो इसका क्यों शिमला मसूरी बनाए ले रही है? मैडम मसूरी नहीं, मजबूरी। मजबूर हूँ मैं, नींद में चूर हूँ मैं, मजबूर हूँ मैं, नींद में चूर हूँ मैं। मैडम मजबूरी का नाम दुल्हन द्विवेदी, देहरादून से, जो सो नहीं पाई है अपने हनीमून से। मैडम आप इनसे पूछे कि ये मुझे क्यों पीटती है, छोड़िए ना। क्यों, घर में पति नहीं है? पति है, इसीलिए इसे पीट रही हूँ देहरादून से। ओ हेलो आंटी, जरा जो कुछ भी कहना है ना जरा खुल के हमारी मैडम से कह दीजिए, वरना अगर हमारी मैडम के दिमाग की बैटरी गर्म हो गई ना तो हमारी मैडम एक नंबर की चीखती चुड़ैल, मेरा मतलब है गुर्राती गब्बर, मेरा मतलब है बहुत ही गुस्से वाली हैं, समझ गई आप? बोलिए। मैडम उनके खर्राटों की वजह से मैं रात भर सो नहीं पाती, और सुबह जब 5 बजे नींद आती है तो नल में पानी भी आता है देहरादून से। उसके बाद सो जाया करो भाभी जी। नहीं, जैसे ही पानी भर के उठती हूँ मेरे पति भी उठ जाते हैं नींद से, और फिर उनकी ऑफिस जाने की तैयारी, मैं नींद की मारी, और फिर नाश्ता चाय, आय हाय। ओहो, लेकिन ये सारी पर्सनल प्रॉब्लम्स के बीच आप अपने इस पड़ोसी को क्यों पीट रही हैं? वो क्या है कि उनका गुस्सा मैं इसी में निकाल देती हूँ। मैं सो नहीं पा रही हूँ सुकून से, गमगीन है दुल्हन द्विवेदी, देहरादून से। अबे खर्राटे थारा पति ले रहा है, हैं? सो तू ना पा रही है और लपेटे में आ रहा है यो बेचारा मूचमैन पड़ोसी। अबे अपने पति का करवा दूसरे का इलाज किसी डॉक्टर से, बढ़िया वाले से। कितने डॉक्टर बदल लिए, दिल्ली से देहरादून तक, जयपुर से फफून तक, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। बस करती हूँ ये दुआ कि उनके खर्राटे बंद हो जाएं और सो सके सुकून से ये दुल्हन द्विवेदी, देहरादून से। सही है, जरा बुलवा अपने पति को लेकर आ, हम भी जरा देखें ऐसे कैसे जो है खराटे एक्सपर्ट हो रहा है कि बिल्कुल ही किसी डॉक्टर से मान ना रहा, दवा लेके इलाज ना हो रहा दूसरे का। बुलवा उसे, निकल यहाँ से। मैडम आपने मुझे बुलाया, जिंदगी आचार है।
अबे अगर थारी जिंदगी अचार से है तो हमारा रैप्टर रोटी से अचार के संग रोटी खा। लेकिन मैडम ये गलत बात है, जिंदगी आचार है। ओहो ना, मतलब हम जो करें वो गलत और तुम जो करो वो सही, गुड, मॉरल, परफेक्ट है वो, हैं? तू बिल्कुल ही ऐसे खराटेदार खराटे लिए जा रहा है कि बीवी सोना पारी वायलेंट, अग्रेसिव, फ्यूरियस है, फिरोसियस हो रही है कि सोसाइटी में न्यूसेंस क्रिएट कर रखा है इसने। पड़ोसी ने जो है सूते ले रही है बिल्कुल ही। लेकिन मैडम इसमें मेरा क्या कसूर है, जिंदगी आचार है। ना, कसूर है राम गोपाल वर्मा का बेचारे का, है उसकी एक भी ना चल रही आजकल पिक्चरें। अबे काम क्या करे तू? कराटे लेने का काम करते हैं देहरादून से। और ये मुझे पीटने का काम करती है। छोड़िए ना। देखिए मैडम, मेरी आचार की कंपनी है जिसका नाम है झन्नाटा, जिसको खा के सबके मुंह में पड़ जाता है सन्नाटा, जिसे हम देश विदेश में सप्लाई करते हैं मैडम, क्योंकि जिंदगी आचार। बहुत गलत तुम्हारे विचार हैं, क्योंकि जिंदगी आचार नहीं है, जिंदगी तो है टमाटर की चटनी। तुम शादीशुदा हो और बहुत खूबसूरत है तुम्हारी पत्नी। अरे वाह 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 वाह। छोड़िए ना। मम्मी जी, अर्ज किया है, जरा मुलाजा फरमाए प्लीज। प्रेम के तवे पर सेको खुशियों का पराठा, ढंग से इलाज करवाओ, दूर हो जाए खराटा। जा बड़े, गरम पानी से गरारे कर, जा जा कुल्ला करके आ। गो। देखो, हमें इस केस के तह तक पहुंचना चाहिए और उसके लिए ये पता लगाना जरूरी है कि क्या वाकई में ये खराटे लेता है या नहीं लेता है, एंड उसके लिए इसका सोना जरूरी है। क्यों? और इसे सुनाएंगे आप? मैं? यस भाई, गुलगुले तू सुनाएगा लोरी और सर जी आप अपनी गोद प्रोवाइड करेंगे, तू सर की गोद में सोएगा। ओके? कुछ ममता दिखाइए प्लीज। चलिए। मैं ममता? हाँ जी ठीक है, चलिए ट्राई कर लेते हैं, जिंदगी आसान है। रेडी है? हाँ। शुरू करूं मैडम? प्लीज। रतिया कारी कारी रतिया, रतिया अंधियारी रतिया, रात हमारी तो चांद की सहेली है, कितने दिनों के बाद आई वो अकेली है। एक मिनट यार, एक मिनट। मतलब इससे जो है ना कोई ऐसा सोने की ममता वाली फीलिंग ना आ रही, इसमें फीलिंग आ रही है मैं फील जरा रात जो है एकदम लंबी विथ काजू बादाम एंड भाई इसमें जो है जरा ममता लाओ एंड ममता हो माँ से और माँ हो बे लेडीज। मैडम, मैं हूँ लेडी, मजबूर हूँ मैं, नींद से चूर हूँ मैं। ओ भैया, सुलाना है, मौत की नींद में ना सुलाना। एकदम ही बीराना, बंद दरवाजा जो है, आंगन में जो है 2 गज नीचे, सामरी हॉरर। मैडम एक मिनट मैडम आपको क्या लगा मैं लड़का हूं? मेरे कहने का मतलब है कि आपको क्या लगा मैं सिर्फ लड़के की आवाज में गा सकता हूं ना? ना मैडम ना, मेरे पास तो आवाजों की दुकान है, भंडार है भंडार। यू वांट लेडीज वॉइस ना? लेडीज आई गिव यू। मैडम जरा ये मेरा टेटवा दबाइए। रात हमारी तो चांद की सहेली है, कितने दिनों के बाद आई वो अकेली है। संझा की बातें भी कोई बुझा दे आज, अंधेरे से जी भर के करनी है बातें आज।
मेरा है, चुभता है डसता है, फिर भी वो मेरा है। उसकी ही गोदी में सर के सोना है, उसकी ही बाहों में चुपके से रोना है। अबे जागो। डेमो फेल। ओके, डेमो फेल हो गया है। ऐसा है, कल जो है हमें खुर्राट डॉक्टर बुलाएंगे जो इस खर्राटेदार आदमी के खर्राटे सही करेगा। तब तक के लिए तकलिया प्लीज लीव, चौकी खाली करें जितने अनवांटेड लोग हैं। ओके जाइए, चलिए। मैडम, जिंदगी आचार है। चलो ना, चलो। ओ इच्छाधारी नागिन, उठ साले। मैं हूँ डॉक्टर खुर्राट खरबंदा। सांसें बंद करना है मेरा धंधा, खराटे ले लेके। उठ उठ। हाँ, तो बताइए किस तरह के खराटे लेते हैं आपके पति? ऐसे वाले, या फिर ऐसे वाले? अबे ना ऐसे ना वैसे। इतने खतरनाक खर्राटे ले रहा है यो कि ये अपने पड़ोसियों को पीटे ले रही है बीवी उसकी। कोई बात नहीं, सब बंद कर दूंगा खराटे ले लेके। उठ उठ। डॉक्टर साहब, तो क्या मेरा पति ठीक हो जाएगा? बिना खर्राटों के सो पाएगा और साथ में सो जाएगी सुकून से। ये दुल्हन द्विवेदी देहरादून से। ओ, मैथिली शरण गुप्त की पोती। अबे घास काटने ना आया है वो, यहाँ इलाज करने ही आया है। अरे बड़े बड़ों के खर्राटे बंद कर दिए इन्होंने। जैसे जैसे सर वो झपड़ झपड़ जाए जाए जू में वो बब्बर है ना, राज बब्बर। राज बब्बर जू में क्या करेगा सर? सर वहां पर जो बब्बर शेर है वो क्या खर्राटे लेता था सर? सर शेर नहीं परेशान, बाकी जानवर हैरान। लेकिन सर डॉक्टर ने क्या इलाज किया उस शेर का, आज तक बिल्कुल भी खर्राटे नहीं ले पाया है वो। डॉक्टर खुर्राट खरबंदा की दवा कभी फेल नहीं जाती। ये लो, एक डोज ले लेना, खर्राटे बंद हो जाएंगे। और हाँ, ज्यादा मत लेना वरना सांसें बंद हो जाएंगी। जिंदगी आचार है। हाँ भाई, दुल्हन द्विवेदी देहरादून से। भाई सोएगी तू सुकून से। थारे पति का हो गया इलाज, वो ठीक हो गया, ई टेंशन ना ले। ये आराम से सोएगी तू और अपने जो है पड़ोसियों पे हाथ जो है साफ करना बंद करो। तो निकलो खुशी खुशी केस सॉल्व। जिंदगी आचार है। अरे इसको लेके जाओ। क्या हो गया सर? मन ने दिख है कि आपको हमारे पे ही विश्वास ना रहा, ज्यादा ही घना जो है इंटरेस्ट ले रहे हैं आप केस में। ऐसा नहीं है, आई ट्रस्ट यू चंद्रमुखी जी, लेकिन वो डॉक्टर आपको कुछ अजीब सा नहीं लगा? सर अजीब तो लगेगा ही, जब आदमी डॉक्टर ही ना हो तो अजीब लगेगा ना। सर वो हमारी जो चौकी के पीछे जो है बकरियां चराता है सर, वो ही इज अ फ्रेंड सर। सर एक्चुअली बात यह है कि जहां तक मैं इस केस ने अगर समझ पा रही हूँ तो ये वैसा ना है जैसा दिखे, और अगर वैसा है जैसा मन ने दिखे तो कल तक सॉल्व हो जाएगा। अच्छा, यस सर। कैसे? सर वो ऐसे कि हमने जो दवाई दी है ना उस आदमी को, व्हाट इज हिज नेम, जिंदगी आचार है सर, वो दवाई खराटों की ना है, पेट दर्द की है सर।
तो अगर आज रात यो देखना है हमने कि या तो उसका पेट दुखेगा या तो जो है वो खर्राटे लेगा। वन ऑफ द टू। आपने जो कुछ भी कहा चंद्रमुखी जी, मैं कुछ नहीं समझा। गुड सर, दैट इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू। गुड सर। गो गोपी गुलगुले जी। पता लगाओ जरा तीनों की हिस्ट्री का। नहीं, लगता है फेल हो गई है खराटे की दवाई। कमलेश कमसिन की हो रही है पिटाई। ओके बाय। मजबूर हूँ मैं, नींद में चूर हूँ मैं। बचाओ बचाओ मैडम बचाओ, अरे छोड़िए ना। ओहो, यानी रात हस्बैंड ने फिर खराटे लिए। एक्सक्यूज मी, मतलब पति के पेट में दर्द नहीं हुआ? यानी उसने दवा ना खाई? लेकिन उसने दवाई क्यों नहीं खाई? That's a good question सर। उसने दवाई इसलिए नहीं खाई है क्योंकि वो दवा खाना ही ना चाहता है। भाई असल बात तो ये है कि वो अपनी बीवी से परेशान हो गया है और इससे पीछा छुड़ाना चाह रहा है सुसरी से। नहीं, ये क्या कह दिया आपने? मेरे तो हाथ पांव लगे कांपने। मैडम, मैंने अपनी गृहस्थी का स्वेटर बुना था प्रेम की ऊन से। अब क्या करेगी ये दुल्हन द्विवेदी देहरादून से? मैडम, मेरे पति ऐसा क्यों करना चाहेंगे? क्यों करना चाहेंगे वो अभी पता चल जाएगा। मैडम ये रही इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट, और जो आपने सोचा था मैडम वो सही निकला। भाई दुल्हन द्विवेदी, आई एम सॉरी टू बी द वन ब्रेकिंग द न्यूज टू यू, लेकिन सच्चाई तो ये है कि थारा हस्बैंड, उसका चक्कर चल रहा है अपनी सेक्रेटरी से ऑफिस की, और ये वो चाह रहा है कि तू उससे तंग आके जो है उसके खराटों वराटों से तंग आके परेशान होके खुद ब खुद उसे तलाक दे दे, जिससे कि वो अपनी सेक्रेटरी के संग सेट हो जाए। मैडम कुछ करिए ना। करिए तो ये देखिए कि मैडम क्या करती है। वाह, बॉस, मुझे आपसे कुछ कहना है। तो कहो ना। रहने दो। अरे कहो ना। नहीं, बाद में। अभी कहो। जिंदगी आचार है। तुम कौन हो? हाय, आई एम लीना, रोज़ालीना। आउच! आपकी पर्सनल सेक्रेटरी।